अगर सोते समय आप खर्राटे लेकर घर वालों को परेशान करते हैं तो आपके लिए दुनिया में एकमात्र बेहतर प्रोडक्ट है एरोबिक ऑक्सीजन। इसके लेने पर खर्राटे आना बंद हो जाएगा और साथ सोने वाले व्यक्ति को परेशानी नहीं होगी। इसके साथ एक खास एक्सरसाइज भी हमारे द्वारा आपको बताई जाएगी। यकीन मानिए सिर्फ 3 दिन में खर्राटे आना बंद होने लगता है और कुछ दिन बाद खर्राटे बिल्कुल नहीं आएंगे। अगर आप भी खर्राटे से परेशान हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव साझा करें। धन्यवाद। गुड FHP।